नॉर्मली जब हम गंदगी नहीं फैलाएंगे ना, तो देखो क्या क्लीन पानी है। देखो एकदम ट्रांसपेरेंट है, एकदम पत्थर आप नीचे देख सकते हो और एकदम क्लीन है। सो अरुणाचल में अभी भी लोगों ने गंदगी नहीं फैलाई है और एकदम देखो कितना साफ़ है पानी। आप साइड का एरिया भी देख सकते हो, इधर एकदम क्लीन है इस साइड का। तो प्लीज़ जहाँ भी जाओ आप गंदगी ना करो, नेचर के साथ एंजॉय करो, बट उसमें गंदगी ना करो।